वैसे तो उबासी आना एक सामान्य प्रक्रिया है। जब हम ज्यादा काम में थक जाते हैं तो हमें नींद आने लगती है, जिससे उबासी आने लगती है। उबासी आने के लाभ भी होते ही हैं, इससे ये पता चलता है कि आप स्वस्थ हैं। लेकिन अगर आपको जरूरत से ज्यादा उबासी आती है तो उसके कारण भी कई हो सकते हैं। ये आपको बीमारी का भी संकेत दे सकता है। और हम आपको बता दें कि ऐसा अगर ज्यादा होता है तो ये आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। दरअसल एक रिसर्च के अनुसार ज्यादा उबासी आने के कारण ब्रेन ट्यूमर भी हो सकता है। ब्रेन ट्यूमर आने पर पिट्यूटरी ग्लैंड दब जाता है, जिससे उबासियां आती हैं। और अगर व्यक्ति का लिवर खराब हो तो इस स्थिति में शरीर में बहुत ज्यादा थकान लगती है। थकान होने पर उबासी आती है। अगर आपको बहुत ज्यादा उबासी आ रही है तो फौरन ही लिवर की जांच करवाएं। डॉक्टर के अनुसार दिल और फेफड़े से जुड़ी बीमारी के कारण भी उबासियां आती हैं। जब दिल और फेफड़े सही तरीके से काम नहीं करते तो अस्थमा की समस्या हो जा सकती है। वहीं सबसे समझने वाली बात यह है कि अगर तनाव के कारण आपके ब्लड प्रेशर की समस्या आपकी हाई हो जाती है तो दिल की धड़कन कम हो जाती है। ऐसे में ऑक्सीजन ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता। इस स्थिति में उबासी के द्वारा ऑक्सीजन की सप्लाई होती है। तो ये सारी सिचुएशंस आपको समझनी होगी उबासी की, ताकि आप सावधान रह सकें। च्यूरिन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट।